एलजी का माइक्रोवेव है जिसमें कस्टमर का ये कंप्लेन है कि जब भी मशीन ऑन करती हैं किसी मोड पे भी चलाती हैं तो मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है जिससे अगल-बगल का आदमी सब डर जाता है। तो मैं सबसे पहले इसको मशीन ऑन कर लेना है, उसके ऊपर का पैनल खोलने के बाद जैसे मैं स्टार्ट करूँगा यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे बहुत अजीब तरह का आवाज़ आ रहा है। ये जो आवाज़ आ रहा है गाइस ये हमें चेक करने के बाद पता चला कि ये जो फ़ैन है उसका ख़राब हो गया, इसके अंदर का मोटर ख़राब हो चुका है, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। तो सिंपली कुछ नहीं करना, हमने मार्केट से नया फ़ैन मोटर लाया है। ये फ़ैन मोटर है हमारा और उसका पंखी ठीक रहता है, उसे चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो हमें सिंपली फ़ैन मोटर ही इसका चेंज करना है। तो हमें कुछ नहीं करना है, ये फ़ैन मोटर को इसमें पहले हमको फिट करना है। फिट करने के बाद देख लेना है इसको कि फँस उस तो नहीं रहा है, अच्छे से चल रहा है। बस चलने के बाद हमें इसे लगा दिया है और हमने स्टार्ट करके मशीन को देखा है कि अब मशीन आवाज़ कर रही है। तो ऑन करने के बाद मशीन बहुत अच्छे से चल रही है। अब वीडियो अगर यूज़फुल लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।